क्या आपको पता है कि जो पेड़ों के फूल होते हैं उन पे भंवरे मंडराते रहते हैं, लेकिन उनसे बेनिफिट बहुत ज्यादा होते हैं। तो वही आज ट्राई करेंगे। 1 YM चैलेंज का आज है डे 81, डू योगा फ्रॉम स्क्रैच। तो जय सिया राम दोस्तों, सबसे पहले कान बंद कर लेने हैं भंवरे बनने के लिए। तो कानों को अच्छे से बंद कर लीजिए अंगूठे से। उसके बाद उंगलियां जो है अपने फेस पे रख लीजिए, अलग अलग जगह पे, अलग अलग पार्ट पे। उसके बाद इनहेल करिएगा बहुत तेज से, धीमे धीमे करिएगा लेकिन पूरा इनहेल करिएगा। उसके बाद जब एक्सहेल करेंगे तो कुछ ऐसी आवाज आएगी जैसे कि मैं भी बताऊंगा ऐसे। तो ऐसे आप करेंगे और कई बार करेंगे तो आपको बेनिफिट पता चल जाएंगे यार खुद ही अपने आप। तो फिर अब क्या करना है, लाइक करो और सब्सक्राइब कर लो।